वेलकम बैक टू सुल्तान गोट फार्म। आज फार्म पे आते ही ये नोटिस किया कि सारे गोट्स इनएक्टिव है, पर प्रॉब्लम क्या है कुछ समझ नहीं आई। या कुछ न कुछ तो गड़बड़ जरूर है। फिर हमारी नज़र जाती है इस वाली गोट पर जो बहुत खांस रही थी, चीख रही थी। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। फिर जब हेल्थ चेकअप कराया गया तो डॉक्टर ने कहा कि इन्हें हल्की सी सर्दी हो रखी है, जिस वजह से ये गोट्स खांस रहे थे। डॉक्टर ने हमें सर्दी के लिए एक सीरम लिख दिया था, जिसे 5 ml हर गोट को पिलाना था। अगर आप सीरम के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।